ऐसे बदला लावांगे राती वाली 100 मील की सजना चाह पियावांगे अही मीट ते चंपा करते श्री खरौड़े खा लिया रोस्ट मुर्गा कीमा करी दी बढ़िया मच्छी मांगते सी ना पुटते चावल तरी स्पेशल लेग पीस मंगवा ला सुक्का मीट अचार मीट का तरी वाला ते पाल बादशाहो असा है निवाणे सट नहीं छुड़ी दे संगती पुराणे एडी जल्दी सांगा बक नहीं छुड़ींदा एडी जल्दी सांगा बक नहीं छुड़ींदा घर आया सजना नू धक्का नहीं दीवींदा बेदर्द ढोला इंज नहीं करींदा बेदर्द ढोला तुसा बादशाहो असा है निवाणे सट नहीं छुड़ींदे संगती पुराणे एडी जल्दी सांगा बक नहीं छुड़ींदा एडी जल्दी। Hello Mr. Khan. Hope you will find I have received an application that vegetables and fruits are not fresh. So let us deliver fresh fruit and vegetables, then I will pay $1,000 as a fare and $100 as अदरक ला टमाटर ला प्याज ला हरिया मर्चा ला लसन ला हरिया धनिया ला नवे आलू ला पुराने आलू ला बड़े वधिया लीटर मरी खुली बात छोड़े 2 लीटर मरी खुली बात छोड़े तक पोसी अल्लाह जाने रुस्से होए ढोले दी 2 लीटर मरी खुली बार रखी दे छोड़े दी 2 लीटर मरी खुली बार रखी दे छोड़े दी स्पेशल चावल छोले गर्मा गर्म चावल छोले स्पेशल नान चने गर्मा गर्म नान चने आओ भाई जान गर्मा गर्म चावल छोले गर्मा गर्म नान चने खाओ भाई जान आंदा है कोई काले मोती ने फराद भाई दे नान चने ते चावल छोले खा के याद कर दे लोकी ने स्पेशल चावल छोले गर्मा गर्म चावल छोले। Hello Mr. Ghulam Muhammad, we have checked all vegetables, fruits and meat are fresh. Thank you so much Mr. Manager, you have brought fresh vegetables to us. Everything is perfect at the moment. Gigantic logs are being loaded in a matter of seconds. But there is a spark in a little hut. Out of nowhere, a fire is igniting in the jungle. The entire jungle is engulfed in flames. Could you please ask your workers to load the remaining wood into the truck? First of all, calm down. I already asked my worker to do so. Thank you. तुसा बादशाहो असा है निवाणे सट नहीं छुड़ी दे संगती पुराणे एडी